قال رب ارجعون لعلي اعمل صالحا فيما تركتك الله. اللہ نے کہا فیما ترکتک اللہ, اب نو چانس, ہم نے تم کو چانس دیا تھا 70 سال 80 سال 60 سال 40 سال 50 سال کا چانس دیا تھا, موقع دیا تھا تم نے, ان کو موقع کو تم نے کیا کیا, چانس کو گھلا دیا. کل ہی ہمارے ستارے کے اندر جو ہے نا 12ویں کرتے کرتے ایک بچہ حافظ قرآن بنا ہے. کل میں جلسے میں دعا کرا کر آیا ہوں ان کی, اس کے بعد میں ادھر گوکا گیا رات کو, کہ سات سمندر کی تہ میں جا کر کوئی انسان گناہ کر لے ایک روز وہ بھی اوپن ہو جائے گی. تو شیخ الاسلام مولانا مدنی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب بھی مجھے دیوبند کے اندر کبھی ٹینشن آتا, کبھی پریشانی لاحق ہوتی, تو میں راحت حاصل کرنے کے لیے ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ کے پاس میں جا کر بیٹھتا. اور جب بادشاہ چلا رہے ہیں, حکومت چلاتے ہوئے بادشاہ چلاتے ہوئے, میرے عزیز طلباء, اورنگزیب جیسا بادشاہ حافظ قرآن بن سکتا ہے؟ کیا ہم 10ویں کرتے ہوئے 12ویں کرتے ہوئے ناظر قرآن نہیں پڑھ سکتے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں تو ہمارا چینل یس سر چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ نئے نئے ویڈیو اپلوڈ ہوتے ہی آپ تک نوٹیفیکیشن کے ذریعے پہنچ سکے. جزاک اللہ. الحمدللہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى, اما بعد, فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون. وقال اللہ تبارک و تعالی وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. وقال الله تبارك وتعالى وما خلقنا السماوات والارض وما بينهما باطلا. وقال الله تبارك وتعالى قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيرة انا ومن اتبعني وسبحان الله وما انا من المشركين. قال النبي صلى الله عليه وسلم يا ابا سفيان جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. بزرگان محترم, میرے عزیز ساتھیو, اسلام کے نونہال, نمائندے اور جیالو, اور اسلام کے غیور نوجوانوں, اور عزیز طلباء, اللہ رب العزت نے اس دنیا کے اندر کسی بھی چیز کو نہ بیکار پیدا کیا ہے اور نہ ہی بے مقصد کے پیدا کیا ہے. ہر چیز کے پیدا کرنے کا اللہ رب العزت کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے, ہے نا, اور ہر ایک کی کوئی نہ کوئی ضرورت ہے. اللہ رب العزت نے کسی بھی چیز کو نہ بیکار پیدا کیا ہے اور نہ بے مقصد پیدا کیا ہے. بلکہ ہر چیز کے پیدا کرنے کا ایک مقصد ہے, ہے نا. اللہ رب العزت قرآن کریم میں فرماتے ہیں وما خلقنا السماوات والارض وما بینهما باطلا, کہ میں نے یہ زمین, یہ آسمان جو پیدا کیے ہیں, یہ یوں ہی نہیں پیدا کیا, اور اس کو ہم نے بیکار بھی نہیں پیدا کیا, بیکار بھی نہیں بنایا ہے. وما خلقنا السماوات والارض وما بينهما لاعبين, اور اللہ کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے آسمان اور زمین کو
खेल कूद की चीज़ नहीं बनाया है, है ना। अल्लाह कह क्या कह रहे हैं कि हमने आसमान और ज़मीन को कोई खेल कूद की चीज़ नहीं बनाया और हमने ना ही इनको कोई बेकार पैदा किया, बेमकसद पैदा किया है, बल्कि इन तमाम चीज़ों के पैदा करने का मकसद है। और ऐसे ही हमने तुमको पैदा किया है इंसानों, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, और हमने तुम्हें भी जो पैदा किया है वो भी बेमकसद पैदा नहीं किया है, बल्कि तुम्हारे पैदा करने का एक मकसद है। और मकसद क्या है? मकसद ज़िंदगी अल्लाह की बंदगी, मकसद हयात अल्लाह की याद है। मकसद ज़िंदगी अल्लाह की बंदगी, मकसद हयात अल्लाह की याद। जो भी इंसान इस दुनिया में आया है अपनी मर्ज़ी से आए हैं, हमारी मर्ज़ी का कोई दखल था? हमने कोई एप्लीकेशन दिया था अल्लाह की बारगाह में? नहीं दोस्तों, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने चाहा तो हम आ गए। और जिस दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म आ जाएगा, बुलावा आ जाएगा, उस दिन इस दुनिया से हम चले जाएंगे। ये दुनिया हमारे लिए कोई क़यामगाह नहीं है और आरामगाह भी नहीं है, ये दुनिया इम्तिहान गाह है। हर एक इंसान इम्तिहान के दौर से गुज़र रहा है, चाहे वो अमीर हो, गरीब हो, फ़कीर हो, आलिम हो, मुफ्ती हो, मुस्तहिद हो, मुजाहिद हो, है ना, मदारिस दीनिया का तालिब इल्म हो, कॉलेज और स्टूडेंट कॉलेज या जो है यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म हो, जो भी है, हर एक इंसान इम्तिहान के दौर से गुज़र रहा है। और दुनिया में हर एक इंसान किसी न किसी प्रॉब्लम में है, किसी न किसी परेशानी में, टेंशन में है। अमीर है वो भी टेंशन में है, गरीब है वो भी टेंशन में है, फ़कीर है वो भी टेंशन में है, है ना, बड़ा है वो भी, छोटा है वो भी, हर एक इंसान टेंशन में है। हर एक इंसान के साथ में कोई ना कोई परेशानियाँ लगी हुई है, कोई ना कोई हालात हर एक के साथ में हैं। और इंसान बाज़ मरतबा समझता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमको यूं ही बेकार पैदा कर दिया है और हमसे कोई पूछने वाला नहीं है। बाज़ मरतबा इंसान को अगर कोई अच्छी बात कहे तो कहता है ना, उल्टा जवाब देता है, तुझे क्या पड़ी है मेरी, तेरा क्या संबंध मुझे बोलने का, तू कौन होता है मुझे बोलने वाला, कौन होता है मुझे कहने वाला, मैं अपने बाप का खाकर अपना पीकर अपना खाकर बड़ा हुआ हूँ, तो कौन है मुझे समझाने वाला, है ना दोस्तों। तो अल्लाह कहते हैं कि ठीक है, अगर तू दुनिया वालों के समझाने से नहीं समझता, लेकिन मैं तो तुझे समझाने वाला हूँ, मैं तो तुझे पूछने वाला हूँ। एक लतीफ़ा लिखा है कि सांप जा रहा था, और सांप की चलन क्या होती है, सांप की चाल सीधा चलता। वो देखा आपने कभी सांप को, देखा कभी सांप, तो देखा कि नहीं देखा, देखा आपने सांप को कैसा रहता है, सांप चूहा के जैसा कि बिल्ली के जैसा, हैं? तो सांप की हमेशा जो आदत है वो यूँ तिरका तिरका टेढ़ा टेढ़ा चलने की। तो मेंढक ने उसको वसीयत की, किसको, सांप को वसीयत की। मेंढक समझते हैं ना, आपकी ज़बान में क्या बोलते हैं, कन्नड़ में क्या बोलते हैं, चलो खैर जो भी बोलते हो। तो उस मेंढक ने उसको वसीयत की, नसीहत की, कभी तो तू सीधा चल लिया करना, जब भी देखता हूँ तू हमेशा टेढ़ा ही चलता है। जैसे हम माल के नशे में, कुर्सी के नशे में कहते हैं ना जमात वालों को, अरे क्या बोले तुम दिमाग ख़राब करते हैं, हमेशा आ जाते हैं, चलो मस्जिद में, चलो तालीम में, चलो फलां जगह पर, चलो तीन दिन चलाओ, ये तुम्हारा क्या, मैंने कुछ खा रखा है क्या, तुम्हारा कर्जा ले रखा है क्या मैंने। हालांकि सोचना चाहिए कि भाई मेरा मोहसिन है, है ना, बेचारा अपना सब कुछ छोड़ करके, कारोबार छोड़कर, दुकानदारी छोड़कर, मेरे आखिरत की कामयाबी के लिए, मेरी मिन्नत समाजत करने के लिए आया है, है ना, इसका इसके अंदर क्या फ़ायदा, बल्कि मेरा फ़ायदा है। तो अगर कोई मुझे अच्छी बात कह रहा है तो उसको कबूल करना चाहिए, एक्सेप्ट करना चाहिए। लेकिन आज इंसानों का मिजाज एक्सेप्ट करने का भी नहीं है, और ख़ास तौर से नौजवानों का तो आए बोले 36 का आंकड़ा, फिर तूने कुछ बोल दिया ना, देख मेरे जैसे कोई नहीं, मैं नंगी तलवार हूँ। तो उस मेंढक ने कहा, अरे बाबा कभी तो सीधा चल लिया करना। अब उसको गुस्सा आया ना, सांप है वो, कहने लगा अच्छा तू इतना सा जानवर,
मुझे इतने बड़े को नसीहत कर रहा है, वसीयत कर रहा है, थम तुझे अभी फौरन क्या करता हूँ, अपने आगोश में लेता हूँ, निकलता हूँ तुझे। मेंढक भी तो होशियार है ना, वो बाजू में कुआं था वहाँ उड़ी मार दिया उसने, है ना, कुएं के अंदर कूद कर वहाँ चला गया, उड़ी मार कर चला गया। अभी सांप इंतज़ार में है, गुस्से में, बिल्कुल लाल पीला हो चुका गुस्से में, आज उसको मुझे दिखाने का है। छोटा सा जानवर इतना सच है ना, मुझे नसीहत कर रहा है, जैसे हमारा मिजाज है ना, करते ना, अरे तू कल का बच्चा, अच्छा मुझे नसीहत करने के लिए आया है, तो ले से आना है मुझे, जा मालूम है कितने पानी में है से तू, है ना, सत्तर चूहे खा को बिल्ली चली हज को, हमारा मिजाज बना हुआ है। तो वो इंतज़ार में रहा सांप, इतने में चंद नौजवान पानी भरने के लिए आए, तो देखा अरे इतना बड़ा सांप वहाँ पर बैठा हुआ है, अब बच्चे के छोड़े क्या उसे, पत्थर ढले ढेले से पत्थर से उसको क्या करें, कुचल कुचल को मार डाले। मारने के बाद पानी भरे बच्चों लोगों ने और पानी भरकर चले गए। ए जाले लग गए, सांप को जो है ना वो बॉडी का कट्टा होता है ना उसके ऊपर उसको यूँ सीधा लिटा दिया। अब थोड़ी देर के बाद में मेंढक कुएं से बाहर आया तो उसके चेहरे की तरफ देखकर कहता है, जिंदगी में सीधा चल लिया होता तो आज ये नौबत नहीं आती, अब मरने के बाद सीधा हो तो होना ही था ना, मरने के बाद तो सीधा होना ही था, अगर ज़िंदगी में सीधा हो गया होता तो आज ये नौबत ना आती। तो हमारा भी दोस्त वही हाल है ना, हाँ, अगर ज़िंदगी में सीधे नहीं होंगे तो सीधा करने की जगह अल्लाह ताला ने रखी है हमारे लिए, और वो क्या है बोलो दोस्तों, क्या है वो, अरे बोलो क्या है वो जगह, कब्र तो है लेकिन वहाँ तो सीधे थोड़ी होंगे, असल में कब्र के जो हमारी सीधे होने की जगह वो जहन्नम है ना। बस हर एक इंसान जो है ना अपनी अपनी छकड़ी भूल जाएगा, मालदार अपनी मालदारी को भूल जाएगा, गरीब अपनी गुरबत को भूल जाएगा, है ना, नौजवान अपनी जवानी को भूल जाएगा, हर एक इंसान जो है ना अपनी ज़िंदगी को वहाँ भूल जाएगा, वहाँ तो फिर नफ्सा नफ्सी का आलम होगा दोस्त। इसीलिए अल्लाह फरमा रहे, अफ़ा हसिबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबसं व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन, ऐ मेरे बंदो क्या तुमने ये गुमान कर लिया है कि क्यों मुझे पूछने वाला नहीं है, तो ऐसा नहीं है, मैं तेरा रब हूँ, व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन, मैं तेरा रब हूँ, मैंने तुझे दुनिया में पैदा किया और तू फिर मेरी तरफ आया और फिर मैं ही तुझे इस खबर से दोबारा ज़िंदा उठाऊँगा और मैं ही तेरा पूरी ज़िंदगी का हिसाब लूँगा। कौन हिसाब लेगा, अल्लाह ताला पूरी ज़िंदगी का हिसाब लेगा। फ़मन यअमल मिसक़ाल ज़र्रतिन खैरन यरह वमन यअमल मिसक़ाल ज़र्रतिन शर्रन यरह, ज़र्रा बराबर नेकी की होगी अल्लाह इसका भी अजर देंगे, इनाम देंगे, ज़र्रा बराबर गुनाह किया होगा, बुराई की होगी, इसकी भी सज़ा हमें मिलकर रहेगी। इंसान अगर चाहे सात समंदर की तह में जाकर कोई नेकी कर ले, एक दिन वो भी ओपन हो जाएगी, सात समंदर की तह में जाकर कोई इंसान गुनाह कर ले, एक रोज़ वो भी ओपन हो जाएगी। हदीस है, वो छुपती नहीं है, है ना दोस्तों। अल्लाह ताला ने हमारे मकसद को बताया, वमा खलक्तुल जिन्न वल इंस इल्ला लियाबुदून, ऐ इंसानों और जिन्नातों हमने तुमको नहीं पैदा किया मगर अपनी इबादत के लिए, है ना। और अल्लाह ताला ने यह भी नहीं कहा कि तुम 24 घंटे लक्कड़ मस्जिद में बैठे रहो, अल्लाह अल्लाह करते रहो, नमाज़ी पढ़ते रहो, तिलावत ही करते रहो, नहीं नहीं, सारे काम काज भी करो, शादी ब्याह भी करो, बच्चे भी पैदा करो, है ना, माँ बाप की खिदमत भी करो, दुकान भी चलाओ, जज भी बनो, पायलट बनो, अच्छे इंजीनियर बनो, अच्छे कॉलेजर बनो, सब कुछ बनो, लेकिन सबके साथ साथ में क्या बनो, सबसे पहले मुहम्मदी बनो, मुसलमान बनो, है ना दोस्तों। हाँ आप सब क्या कर रहे हो, माशाल्लाह सब स्कूल के कॉलेज के तालिब इल्म हैं, है ना। आप लोग के पढ़ने का मकसद क्या है, स्कूल की तालीम हासिल कर रहे हो, कॉलेजेस की तालीम हासिल कर रहे हो, आपकी नीयत क्या है तालीम हासिल करने की, एजुकेशन हासिल करने की, बताओ नौजवानों, दसवीं वाले बारहवीं वाले हो, कौन कौन सी क्लास वाले हैं यहाँ पर, सिर्फ दसवीं के हैं, बारहवीं के हैं या सभी हैं, इंजीनियरिंग वाले भी हैं, आईटी वाले भी हैं, सभी हैं माशाल्लाह, चलो खैर,
लेकिन आप लोग के वही मैं पूछ रहा हूँ कि आप लोग के जो है ना ये एजुकेशन के हासिल करने का मकसद क्या है, उसकी नीयत क्या की आपने? आए बहुत बड़ा साइंसदान बनूँगा, आए अमेरिका जाऊँगा, हवे में उड़ूँगा, अच्छे पैसे कमाऊँगा, फिर अच्छे कॉलर तैट करके वहाँ से आऊँगा और फिर कहूँगा नहीं नहीं टोपी पहन के नमाज पढ़ना नहीं, चड्डी पहन के नमाज पढ़ो हो जाएगी, है ना, भरमोड़े में नमाज पढ़ लो हो जाएगी, है ना, बाहर जाने के बाद में आउट ऑफ कंट्री जाने के बाद में इंसान का जहन भी इंसान का दिमाग भी आउट ऑफ कंट्री वाला बन जाता है, यूरोप की तहजीब लेकर के आता है और वहीं से फोन पर वसीयत करता है अपनी औलादों को, नहीं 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 बेटे क्या ज़रूरत नहीं बोले सलाम अलैकुम करने की ज़रूरत नहीं तुझे, अस्सलाम वालेकुम तो गुड मॉर्निंग कहा कर, गुड मॉर्निंग गुड आफ्टरनून है ना, गुड नाइट गुड फाइट ये कहा कर तू, इसमें तेरी कामयाबी है। बोलो भाई क्या नीयत है आप लोगों की, किसी नीयत से एजुकेशन हासिल करने वाले कोई तो बताओ, अल्लाह के बंदो किसी को मालूम नहीं है, इस्लाम ने एजुकेशन से असली उलूम हासिल करने से मना नहीं किया है, कुरान में अल्लाह ने क्या कहा, इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, पढ़ो, पढ़ने का हुक्म दिया ना अल्लाह ने, लेकिन क्या पढ़ने का हुक्म दिया है ये कहीं पर नहीं कहा है अल्लाह ने, कहा है क्या, अरे नौजवानों बताओ कहा है अल्लाह ने, मुतलकन कहा कि पढ़ो है ना, हाँ लेकिन आगे अल्लाह ने ये कहा ना इकरा बिस्मी, अपने उस रब के नाम के साथ में पढ़ो जिसने तुम्हें पैदा किया, इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक। हमारे एक शेख थे, अल्लाह उनकी कब्र को गरीक रहमत फरमाए, वो फरमाया करते थे कि अल्लाह ताला ने उलूम की तकसीम नहीं किए वैसे कि तुम ये पढ़ो ये पढ़ो फला पढ़ो फला पढ़ो, बल्कि अल्लाह ने कहा कि इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, पढ़ो अपने उस रब के नाम के साथ में, इकरा के माने सिर्फ पढ़ने के हैं, लेकिन आगे अल्लाह ताला ने इस्म कहा कि अगर तुम पढ़ाई के साथ में अल्लाह की खशियत अल्लाह का तकवा अगर तुम्हारे अंदर ये बात होगी तो वो इल्म तुम्हें नफ़ा देगा, और अगर सिर्फ तुम पढ़ते ही पढ़ते जाओगे अल्लाह का डर नहीं होगा अल्लाह के अहकाम पर वो तुम्हें इल्म नहीं चलाएगा तो फिर वो तालीम नहीं होगी बल्कि एक हुनर होगा, और फिर वो तालीम वो होगी जो आज यूरोप वाले कर रहे हैं गोवा वाले कर रहे हैं, है ना, और अगर इस माली तालीम होगी पढ़ना तुम्हारा इसम के साथ में होगा अल्लाह के नाम के साथ में होगा तो तुम्हारे अंदर तहजीब आएगी तमद्दुन आएगा इस्लामी कल्चर आएगा, ये तालीम तुम्हें नफ़ा देगी दुनिया के अंदर भी आखिरत के अंदर भी, और हमारी नीयत यही होनी चाहिए कि ये जो मैं एजुकेशन हासिल कर रहा हूँ ये जो मैं पढ़ रहा हूँ इस इल्म के ज़रिए से मैं दीन इस्लाम की इशाअत करूँगा मैं दीन की तबलीग करूँगा इस ज़मान के अंदर, अगर ये हमारी नीयत है मेरे अज़ीज़ तलबा तो फिर हमारा पढ़ना जो है ना फ़ायदेमंद है, फिर वो दुनिया नहीं होगा बल्कि वो दीन हो जाएगा। ईमान वाले का कोई भी अमल दुनिया नहीं है, हर अमल इंसान ईमान वाले का दीन बन सकता है, सिर्फ नीयत के करने की ज़रूरत है, ज़ाविया निगाह बदलने की ज़रूरत है, इंसान सिर्फ नीयत कर ले तो नीयत करने से इंसान का वो अमल दीन बन जाएगा। एक बुज़ुर्ग फरमाने लगे कि एक इंसान रात दिन हज़ार रकात नफिल तहज्जुद पढ़ता है नवाफिल पढ़ता है, और एक कंप्यूटर मास्टर है साइंस का तालिब इल्म है वो साइंस पढ़ा रहा है, लेकिन उसके पढ़ाते वक्त में वो दिल के अंदर ये नीयत कर रहा है कि ऐ अल्लाह मुझे जो इसके ज़रिए से इस पढ़ाई के ज़रिए से पढ़ाने के ज़रिए से जो मुझे तनख्वाह मिलेगी है ना जो मुझे सैलरी मिलेगी इस सैलरी में से तूने ही हुक्म दिया है कि सबसे बेहतरीन सदका अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अपने बाल बच्चों पर खर्च करना है ये भी दीन है, तो ऐ अल्लाह मैं अपने बाल बच्चों की परवरिश करूँगा अपने माँ बाप की खिदमत गुजारी करूँगा इसमें से जो थोड़े पैसे बचेंगे तेरे दीन की खिदमत करूँगा मस्जिदों में लगाऊँगा मदरसों में लगाऊँगा खानकाहों में लगाऊँगा उम्मत के यतीमों पर उम्मत के बेवाओं पर उम्मत के गुराबा और फकरा पर उन पैसों को लगाऊँगा, तो फरमाया उसका ये नीयत कर लेना और उसका एक हज़ार नफिल का नमाज का पढ़ना जितना सवाब उसको मिल रहा है उससे कहीं ज़्यादा सवाब इस साइंस के पढ़ाने वाले को मिल रहा है, क्यों, इसलिए कि उसने नीयत कर ली है सही नीयत है ना दोस्तों, और उसके पास में तो टाइम ही टाइम है,
वो नवाफिल के अलावा क्या कर सकता है। अब मुंह में दांत नहीं, पेट में आंत नहीं, कब्र पाँव में लटक गए, अब क्या कर सकता है बेचारा। वो तो नवाफिल के काम के रह गया ना। लेकिन ये नौजवान हैं, इधर इसके जज्बात भी हैं, इधर बाल बच्चों की जो है ना मशगूली भी हैं, वालिदैन की जो है ना परवरिश भी हैं, जरिए माश का उनका इंतज़ाम भी, उनकी किफ़ालत भी उसके ज़िम्मे हैं, और सारे कामों में घिरा हुआ है। इसके साथ इसके बावजूद वो नमाज़ों का भी अहतमाम करता है पंच वक्ता, और नौकरी करते करते अल्लाह की रज़ा के लिए नौकरी कर रहा है, और उसके अंदर ये नीयत कर रहा है। तो उसका ये नीयत करना और उसके 1000 नफिल का पढ़ना, दोनों दोस्तों फरमाया कि बराबर सराबर हो जाएगा, जितना सवाब उसको मिलेगा उससे कहीं ज़्यादा सवाब इस साइंस के पढ़ाने वाले टीचर को मिलेगा। तो आप लोग भी ऐसी नीयत कर लो, करोगे ना इंशाल्लाह, जो जिस सब्जेक्ट में हो, जिस सेक्शन में हो, अपनी नीयत कर लो कि इंशाल्लाह मैं इस ज़ुबान को इसलिए सीख रहा हूँ अल्लाह कि इस ज़ुबान के सीखने के बाद मैं दुनिया के अंदर तेरे दीन की इशात इस ज़ुबान के अंदर करूँगा, मैं दीन की तबलीग करूँगा इस ज़ुबान को सीखने के बाद इस ज़ुबान के अंदर। इसलिए कि इंटरनेशनल ज़ुबान जो है वो क्या है, दुनियावी एतबार से अंग्रेज़ी है, हाँ जन्नत के एतबार से नहीं है, है ना। जन्नती की ज़ुबान अंग्रेज़ी नहीं होगी, तेलुगु नहीं होगी, कन्नड़ नहीं होगी, मराठी नहीं होगी, जन्नतियों की ज़ुबान तो क्या होगी, अरबी होगी, है ना। हाँ फरिश्तों की ज़ुबान अरबी, अल्लाह की ज़ुबान अरबी, इसलिए अल्लाह क्या है, अल्लाह का कुरान अरबी में है ना दोस्तों। तो मरने के बाद ज़ुबान खुद ब खुद जो है ना ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगी, है ना। तो इसलिए हमें ये तसव्वुर करना, ये नहीं तसव्वुर करना चाहिए कि हम तो यूँ ही बेकार पैदा कर दिए गए हैं और हमारा कोई पूछने वाला नहीं है। नहीं, अल्लाह कह रहे हैं अफहसिबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबसा व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन, क्या मेरे बंदो तुम ये गुमान न करना कि बस मैं तो यूँ ही पैदा कर दिया गया हूँ, बेकार पैदा कर दिया गया हूँ, और मुझे कोई पूछने वाला नहीं है, मेरा कोई हिसाब किताब लेने वाला नहीं है। तो मेरे बंदो ऐसा नहीं है, बल्कि तुम्हारी पूरी ज़िंदगी का हिसाब किताब मैं रब्बुल आलमीन क़यामत के मैदान में लेने वाला हूँ। ये अल्लाह ताला ने हमारे मकसद ज़िंदगी का वाज़े कर दिया, हमारे मकसद ज़िंदगी को अल्लाह ताला ने हमारे आने के मकसद को वाज़े फरमा दिया, बयान कर दिया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, कि कोई इंसान इस गफलत में ना रहे कि हमें तो यूँ बेकार पैदा कर दिया गया है और हमारे ज़िम्मे सिवाय इसके कि दुनिया में आओ खाओ कमाओ और दुनिया से चले जाओ, इतना नहीं है। नहीं, बल्कि दुनिया के अंदर खाना कमाना तो है ही है, साथ साथ में अल्लाह को राज़ी करके इस दुनिया से जाना है। इसलिए इस्लाम ने कभी भी कहीं पर भी किसी भी तालीम से किसी इंसान को या किसी शख्सियत को रोका नहीं है, बल्कि इस्लाम ने कहा कि आप सब कुछ पढ़ो, है ना, और सब कुछ बनो, लेकिन साथ साथ में सबसे पहले मुसलमान बनो, मुहम्मदी बनो, है ना अज़ीज़ तलबा। हाँ तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें दुनिया में भेजा है और एक मौका दे रखा है, है ना, एक मौका दे रखा है। ना जाने ये चिराग गुल आंधी का कौन सा वो झटका आएगा, झोंका आएगा और हमारी ज़िंदगी का चिराग गुल हो जाएगा, इसकी गारंटी हमारे पास में नहीं है। हम देख रहे हैं ना, जवान भी जा रहे हैं, बूढ़े भी जा रहे हैं, बच्चा भी जा रहा है, है ना, अच्छा भी जा रहा है, बीमार भी जा रहा है, सब जा रहे हैं। इंसान की ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं है, है ना, कोई गारंटी नहीं है। और ये दीन जो है ना दोस्तों कुर्बानियों के बाद में हम तक पहुंचा है। इस दीन के खातिर बड़ी बड़ी कुर्बानियाँ लगी हैं, सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अजमईन की कुर्बानियाँ लगी हैं, उसके बाद में मोहम्मद बिन कासिम की कुर्बानियाँ लगी है। आज हम जैसे नौजवान हैं ना, ऐसे जवान मोहम्मद बिन कासिम भी थे, मालूम है ना कहाँ के थे। आजकल हमारे लड़कों को, मुसलमानों को अपने, है ना, मुअर्रिखीन की तारीख मालूम नहीं है, अपनी कुर्बानी देने वाले मुजाहिदीन की तारीख और हिस्ट्री हमारे सामने नहीं है। हम भी सिर्फ बस उन्हीं चंद किताबों के अंदर बस मशगूल रहते हैं, मुनहमिक रहते हैं, उन्हीं से हमें टाइम नहीं मिलता, और टाइम तो मिलता है लेकिन बकरे जो टाइम मिलता है वो हम कहाँ घलाते हैं, कहाँ वेस्ट करते हैं, मोबाइलों के ऊपर। नहीं मेरे अजीज़ तलबा, आप स्कूल में पढ़ रहे हो, कॉलेज में पढ़ रहे हो, उधर भी मजबूत बनो, लेकिन आपके सामने आपके अकाबिर की तारीख आपके सामने होनी चाहिए कि हमारे अकाबिर मशाइख ने, उलमा हिंद ने और माजी बईद के हमारे उलमा किराम ने इस मुल्क के खातिर इस, है ना, किस कैसी कैसी कुर्बानियाँ दी हैं और दीन जो हम तक पहुँचा है वो किस किस रास्ते से पहुँचा है, किन की कुर्बानियों से दीन हम तक पहुँचा है।
हमें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीख का इल्म होना चाहिए, हमें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत मालूम होनी चाहिए, हमें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेशत मालूम होनी चाहिए और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले ख़ानदान का इल्म हमें होना चाहिए, उनके अज़वाज मुतहरात का हमें इल्म होना चाहिए, उनके औलादों का हमें इल्म होना चाहिए, उनकी पैदाइश उनकी वफात का इल्म होना चाहिए। लेकिन आज हमारे अच्छे अच्छे मास्टरों को, अच्छे अच्छे जो कॉलेज के जो ना लड़कों को इन चीज़ों की कोई हवा भी नहीं लगती। वो शिवाजी की तारीख बताएंगे, फला की तारीख बताएंगे, है ना, लेकिन अपने जो तुम्हारे कर्नाटक के शेर मशहूर शहीद रहमतुल्लाह अलैह टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह की तारीख भी हमें सही तरीके से मालूम नहीं है। हम समझते कि बस वो एक सिर्फ क्या थे, मर्द मुजाहिद थे। मर्द मुजाहिद थे दोस्तों, सबसे पहले वो वली कामिल थे, सबसे पहले वो वली कामिल भी थे। इतने बड़े अल्लाह वाले थे कि शेखुल इस्लाम हज़रत मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह, जो तहरीक आज़ादी में जो सबसे ज़्यादा उनका कारनामा अंजाम दिया है, उन्होंने कारनामा रहा है और सबसे पेश पेश थे शेखुल हिंद उनके उस्ताद और वो शेखुल इस्लाम उनके वो शागिद स्टूडेंट्स, ये दोनों हजरात। तो शेखुल इस्लाम मौलाना मदनी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब भी मुझे देवबंद के अंदर कभी टेंशन आता, कभी परेशानी लाइक होती, तो मैं राहत हासिल करने के लिए टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह के पास में जाकर बैठता, और जब उनकी वफ़ात हो गई तो उनकी कब्र पर जाकर बैठता अपनी रूहानी तस्किन को हासिल करने के लिए। इतने बड़े वो वली कामिल भी थे। ये तो बाद वालों ने उनको ऐसा बग़ैर दाढ़ी के दिखलाया है, वरना हकीकी माने में आपको मालूम है कि टीपू सुल्तान को दाढ़ी थी कि नहीं थी, थी या नहीं थी बताओ? आपने देखा है कहीं पर, पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है, कि सुनी सुनी बात कह रहे हैं? कभी उन्होंने अपनी ज़िंदगी में, अपनी हयात में कभी भी अपने चेहरे पर उन्होंने उस तरह नहीं फेरा है। ये बात वालों ने जुल्म किया उनके साथ में, उनकी तारीख को मिटाया है और उनकी तारीख को बदली है, चैलेंज किया है उनकी हिस्ट्री को, उनको ऐसा दिखलाया गया बगैर तारीख के, वरना उनके बारे में लिखा है और ख़ुद मौलाना मदनी रहमतुल्लाह अलैह जैसी शख्सियत उनकी तायद कर रही है, गवाही दे रही है, शहादत दे रही है। वो मर्द मुजाहिद कभी उसकी बलागत के बाद से उसकी जो है तहज्जुद फौत नहीं हुई थी उनकी, इतने बड़े वो वली थे। हमारे औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह कौन थे इस मुल्क के, कौन थे वो बोलो? हकीम थे ना, हुकूमत चलाई रहे उन्होंने, सीएम थे ना, लेकिन सीएम होने के बावजूद अल्लाहु अकबर कबीरा, अल्लाह का कितना डर, कैसी खशियत, कितना तकवा, कि हुकूमत का कभी एक पैसा अपनी ज़ात पर खर्च नहीं किया। टोपी बुनते थे और उसकी टोपी के बुनाई के पैसे से अपना ज़रिया माश का इंतज़ाम करते थे। ये हमारे ऐसे बादशाह गुजरे हैं। ये तो बात वालों ने सबको उलट सुलट करके जो है ना हमें गुमराह कर रखा है, लेकिन हमें चाहिए कि हम अपने जो हमारे यहाँ पर गवर्नर गुजरे हैं, बादशाह गुजरे हैं, है ना, उनकी तारीख तो हमें कम से कम इल्म होना चाहिए उनका। और औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह के दो बेटे हाफिज़ कुरान हुए। हाफिज़ कुरान होने के बाद में उन्होंने अपने दोनों बेटे को दिल्ली भेजा। उनके बाप कौन थे औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह के, बोलो देखेंगे? अरे बोलो भाई, औरंगज़ेब के वालिद का नाम क्या है? आप लोग को मालूम नहीं, किसी को आपको मत बोलो, मैं स्टूडेंट से पूछ रहा हूँ कि इनको भी कुछ हवा है कि नहीं, उनकी तारीख मालूम है कि नहीं है? अरे बताओ कॉलेज के पढ़ने वालों, मालूम नहीं, बस ये मोबाइल मालूम है, इसमें क्या क्या है ना, है सब मालूम है ना दोस्तों, कौन कौन से ऐप है सब मालूम है, कहाँ का गेम कहाँ खुलता है, कब खुलता है, कैसे खुलता है, सब मालूम है, लेकिन ये अपनी तारीख मालूम नहीं है। औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह के बाप कौन थे, बादशाह शाहजहाँ बादशाह थे। तो उन्होंने अपने दोनों बेटे को उनके पास में भेजा के जाओ, दादा को जाकर खुशखबरी दो, मुबारकबादी दो। ये दोनों गए, जाने के बाद दादा को सलाम किया, सलाम करने के बाद दादा को खुशखबरी दी कि दादा जान मुबारक हो। तो दादा ने झिड़क दिया, ताज्जुब हुआ इन दोनों पोतों को,
हम तो मुबारकबादी देने के लिए आए हैं, खुशखबरी देने के लिए आए हैं और दादा जान हमें झिड़क रहे हैं। तो दादा ने पूछा, क्यों आए हो आज, क्या कोई ईद है, बकरीद है? कहा, दादा जान उससे भी बड़ी खुशी की बात यह है कि हम दोनों भाई हाफिज़ कुरान हुए हैं, इसलिए हम आपको मुबारकबादी देने के लिए आए, खुशखबरी देने के लिए आए हैं। तो दादा ने और झिड़का, चलो जाओ बोले यहाँ से। तो बच्चे नाराज़ हो गए, कहा, दादा जान क्या है, क्यों खफा है हमसे, आप क्यों नाराज़ हो रहे हैं, आप हमको क्यों झिड़क रहे हैं, हम तो आपको बशारत देने के लिए, खुशखबरी देने के लिए आए हैं। कहा कि हाँ, ये तुम्हारे अब्बा के लिए, मेरे लिए क्या है ये बशारत और ये सआदत और ये खुशखबरी, तुम्हारे बाप के लिए है कि क़यामत के मैदान में तुम्हारे बाप को चौदहवीं रात से ज़्यादा चमकता हुआ ताज पहनाया जाएगा। अगर मेरी औलाद हाफिज़ कुरान होती तो मुझे, मेरे लिए सआदत की बात थी, मेरे लिए खुशी की बात थी, मेरा क्या है, जाओ तुम यहाँ से। बस ये जुमला था, दोनों फर्जंद उनके आए और कहा, अब्बा जान, दादा ने अफसोस के साथ भी जुमला के, इस जुमले का इज़हार किया है कि तुम जो हाफिज़ कुरान हुए हो इसके अंदर मेरा फ़ायदा नहीं, तुम्हारे बाप औरंगज़ेब का फ़ायदा है कि तुम्हारे बाप को जो है ना चौदहवीं रात से ज़्यादा चमकता हुआ चांद से भी ज़्यादा चमकता हुआ ताज पहनाया जाएगा, तुम्हारे बाप को पहनाया जाएगा, मेरा इसके अंदर क्या फ़ायदा है। बस औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह ने उसी दिन से ठान ली, कहा कि जाओ मेरे बाप से कह देना कि मेरे अब्बा आप भी इसके जो है ना काबिल बन जाएंगे इंशाल्लाह, आज आपसे, आज ही से आपका बेटा हाफिज़ कुरान बनने की नीयत करता है। बस वो दिन था, पूरा कुरान करते रहे, पढ़ते रहे, छः महीने के अंदर हाफिज़ कुरान बन गए। कौन? औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह। हुकूमत चला रहे हैं, बादशाह चला रहे हैं, हुकूमत चलाते हुए, बादशाह चलाते हुए, मेरे अज़ीज़ तलबा, औरंगज़ेब जैसा बादशाह हाफिज़ कुरान बन सकता है? क्या हम दसवीं करते हुए, बारहवीं करते हुए नाज़रा कुरान नहीं पढ़ सकते? नाज़रा कुरान नहीं पढ़ सकते? आप में से कितने हैं जिन्होंने नाज़रा कुरान पढ़ लिया है, हाथ उठाओ। ये तलबा जितने भी आए हैं स्टूडेंट्स, चाहे वो दसवीं के हो, बारहवीं के हो, साइंस के हो, कितने ऐसे हैं जिन्होंने कुरान नाज़रा पढ़ लिया है, हाथ उठाओ। अल्लाह अकबर कबीरा, कितने हैं? तलबा की तादाद कम से कम 100 है यहाँ पर और कुरान वाले 3 या 4 है। अफसोस की बात है कि नहीं? क्या तुम्हारे पास में वक्त नहीं है? अरे अजीज़ तलबा, तुम्हारे पास में वक्त नहीं है? इस लॉकडाउन में क्या किया तुमने? हैं? और मदरसे के तलबा APS बन रहे हैं, कलेक्टर बन रहे हैं। कल ही हमारे सतारे के अंदर जो है ना बारहवीं करते करते एक बच्चा हाफिज़ कुरान बना है। कल मैं जलसे में दुआ करा कर आया हूँ उनकी, उसके बाद में मैं इधर गोका का आया रात को, है ना। अभी लॉकडाउन के अंदर पुणे का एक लड़का, साइंस का तालिब इल्म, BCom करने वाला, 2 महीने में हाफिज़ कुरान बन गया। 2 महीने में, 2 महीने में हाफिज़ कुरान बना है। किसने बनाया उसको हाफिज़ कुरान? दिल की तड़प ने, है ना, दिल के ज़ौक और शौक ने। तो हमें इन चीज़ों का इल्म नहीं है मेरे अज़ीज़ तलबा। पढ़ना कोई मना नहीं है, आप अच्छा पढ़ो, अच्छे बनो, हमें खुशी है। आज मुसलमानों को ज़रूरत है दीनदार डॉक्टर की, आज मुसलमानों को ज़रूरत है दीनदार जो है ना इंजीनियर की, आज मुसलमानों को ज़रूरत है, हमारी कौम को ज़रूरत है दीनदार जो है ना वकील की, दीनदार जज की ज़रूरत है उम्मत को और हमारी कौम को। लेकिन दीनदार कब बनेंगे? जब दीन से कोई रابطہ होगा, ताल्लुक होगा, तो दीनदार बनेंगे ना। हैं? अब दीनदार दीन से कोई रابطہ ही नहीं है, कोई उनसियत ही नहीं है, तो दीनदार बनेंगे कैसे अज़ीज़ तलबा? तो अल्लाह ताला ने हम सबको एक मौका दे रखा है ना। जिस तरीके से आपके लिए दसवीं का एक एग्ज़ाम था ना, दसवीं के लिए, बारहवीं के लिए, ये 2 सख्त इम्तहान के रहते हैं ना, और अक्सर जो है ना तलबा की इसके अंदर जो है ना मेहनत बढ़ जाती है, टेंशन रहता है, परेशान गम रहता है सवार कि कहीं खुदा ना खास्ता 10th में फेल हो गया, 10वीं में फेल हो गया तो जिल्लत उठानी पड़ेगी, 12वीं में फेल हो गया तो जिल्लत उठानी पड़ेगी, है ना। और अब सुनते भी हैं कि फेल होने वाला जो तालिब इल्म 10वीं में फेल हो गया तो आत्महत्या कर लिया, 12वीं में फेल हो गया खुदकशी कर ली, आत्महत्या कर लिया। यहाँ आपने आत्महत्या तो कर लिया, ठीक है, लेकिन अल्लाह को क्या जवाब देंगे, है ना। 10वीं में फेल होने के लिए आपने, फेल होने की वजह से खुदकशी कर ली, 12वीं में फेल होने की वजह से खुदकशी कर ली,
लेकिन इसका आपको अज्र क्या मिला, फ़ायदा क्या मिला, बोनस क्या मिला? अच्छा, आप पढ़ते रहें तो आपके सर भी, आपके वालिदैन भी आपको समझाते रहे, कहते रहे बेटा देखो दसवीं में हो तुम, अच्छी मेहनत करो, है ना, होमवर्क करो, अच्छी स्टडी करो, अच्छे नंबर लाओगे, अच्छे नंबर से कामयाब होगे। ट्वेल्थ में थे, बारहवीं में थे, तो आपके माँ बाप भी कहते रहे, आपके सर भी कहते रहे, टीचर भी कहते रहे, लेकिन आप क्या करते रहे? अब मोबाइल की दुनिया में दिन भर चैटिंग में रहे, रात भर जो ना 3 बजे तक मोबाइल पर लगे रहे, पबजी गेम खेलते रहे, फेयर फायर में लगे रहे, और इम्तिहान का टाइम आ गया, पेपर भी आउट हो गया कि फला तारीख को एग्ज़ाम होगा, और पहला पेपर साइंस का है। आप पेपर हॉल में गए, है ना, आपके सामने पेपर आया, क्वेश्चन है ना, सवाल जवाब के पेपर आए, क्वेश्चन का पेपर आया। अब आप देख रहे हो ऊपर से नीचे तक, तो आपको क्या लग रहे सारे काले काले, एक भी क्वेश्चन आपके जहनो दिमाग में नहीं, एक भी सवाल का जवाब आपके जहनों में नहीं, दिमागों में नहीं। अब आप कहेंगे सर प्लीज़ मुझे 5 मिनट के लिए छुट्टी दो ना, है ना, और दो ना मुझे, मैं घर जाकर आता हूँ, ज़रा शरबत पीकर फिर थोड़ा दिमाग फ्रेश होगा, फिर पेपर लिखूँगा। हैं, तो क्या आपके सर छुट्टी देंगे? एग्ज़ाम हॉल में से आपको बोलेंगे ठीक है जा बेटा शरबत पी लें, नहीं तो मुर्गे की दाल खाकर आ जा, हैं 65 खाकर आ जा, फिर तेरा दिमाग फ्रेश होगा। नहीं, हम गोकाक वाले, हम 65 नहीं खाते, 95 खाते हैं बड़े का, है ना। तो अगर आपने उस मोमेंट में कहा कि सर मुझे प्लीज़ 5 मिनट के लिए फुर्सत दे दो, मैं घर जाकर आता हूँ दोबारा, नहीं तो अभी ज़रा एक फ्रेंड को बुलाता हूँ, वो थोड़े कुछ क्वेश्चन के जवाब बता देगा, मैं आकर दोबारा लिखता हूँ, तो आपको कोई देगा क्या मास्टर मोहलत देगा क्या, छुट्टी देगा क्या? कहेगा नहीं बेटा, साल भर तेरे पीछे मगजमारी करता रहा, है ना, तू मेरा दिमाग खाता रहा, बार बार कहता रहा बेटा 10th का एग्ज़ाम है, 12th का एग्ज़ाम है, अच्छी मेहनत कर, अच्छा नंबर आएगा। लेकिन अब तूने मेहनत नहीं की, दिन भर मोबाइल में लगा रहा, चैटिंग में लगा रहा, है ना, मैसेज में लगा रहा, तो अब तो तुझे क्या मिलेगा? 2 लड्डू 0/0, ये होगा ना, होगा कि नहीं होगा दोस्तों, बताओ। हु बहू मिन नुअन, यही मामला अल्लाह का है। जब इंसान, जब एक स्टूडेंट्स का, कॉलेज का स्टूडेंट्स, एक तालिबे इल्म, एक मास्टर, एक साइंसदान, एक आलिम, एक मुफ्ती, जब कब्र की तैयारी करके नहीं जाएगा दुनिया से, तो जैसे कब्र में रखा जाएगा, अब ये इंसान कहेगा क्यों दुनिया में कहने वाले आते थे तो यकीन नहीं आता था, अब ये इंसान कब्र में जाते ही देखेगा ना, अरे इस्तकबाल में कौन है, बड़े बड़े सांप हैं, बड़े बड़े अजदहे बिच्छू इस्तकबाल में आए हुए हैं, आओ क्या गुड मॉर्निंग, वो इस्तकबाल करेगा आपका, गुड इवनिंग आ जाओ, आप शाम में आओ ना 5 बजे, तुम्हारा जनाजा आया है, आ जाओ, कौन हूँ मैं, नहीं तुम्हारे इस्तकबाल के लिए वेलकम, आपका आना मुबारक हो, हम आपको खाने के लिए बैठे हैं, क्या हाल होगा हैं? अगर सांप ने कह दिया, बिच्छू ने कह दिया, तो हमारा क्या हाल होगा दोस्तों? कुरान ने अक्काशी की है, कुरान ने कहा जब इंसान दुनिया से जाते वक्त में अपने कब्र को बनाकर नहीं जाएगा, अपने आखिरत को बनाकर नहीं जाएगा, आमाल सालिहा लेकर नहीं जाएगा, और जब ये सारी चीज़ों को देखेगा, तो फिर इंसान कैफे दस्त मलेगा और कहेगा रब्बना अबसरना व समिअना फरजना नामल सालिहा इन्ना मुकिनून, ऐ हमारे रब, अब हमने देख लिया, हमने सुन लिया, दुनिया में सुनते थे यकीन नहीं करते थे, दुनिया में सुनते थे यकीन नहीं आता था, अब तो ऐ खुदा अपनी आंखों से हम देख रहे हैं कि सांप खड़ा हुआ है, बिच्छू लगे हुए हैं, अजदहा जो है ना बस मुंह खोलकर बैठा हुआ है, कब मुझे निगल लेगा, अल्लाह बचा ले, एक मरतबा चांस दे दे, एक बार दोबारा चांस दे दे, गोकाक में जाऊँगा ना, लक्कड़ मस्जिद में सुबह से शाम और शाम से सुबह से शाम से सुबह बैठा रहूँगा, तेरी इज्जत की कसम, तेरे जलाल की कसम, फारिग होने के लिए भी नहीं जाऊँगा, बस अल्लाह अल्लाह करता रहूँगा, है ना, सारे क्वेश्चन का जवाब ढूंढ कर के आऊँगा दुनिया से, मिलेगा मौका मिलेगा दोबारा अल्लाह छोड़ेंगे? हैं, क़ाला रब्बिर जिउन लअल्ली आमनु सालिहन फीमा तरक्तु कल्ला, अल्लाह ने कहा फीमा तरक्तु कल्ला, अब नो चांस, हमने तुमको चांस दिया था,
70 साल, 80 साल, 60 साल, 40 साल, 50 साल का चांस दिया था, मौका दिया था तुमने, उनको मौके को तुमने क्या किया, चांस को घला दिया, उन वक्त को तुमने, उन औकात को तुमने बर्बाद कर दिया। अब तुम्हें दोबारा कोई चांस नहीं दिया जाएगा, अब तुम्हें दोबारा मौका नहीं मिलेगा, हमने दे दिया था मौका। आगाह है ना, आगाह अपनी मौत से, कोई बशर नहीं, सामान 100 बरस का है पल की खबर नहीं। गरिमत समझ जिंदगी की बहार, कि आना ना होगा यहाँ बार बार। हर एक इंसान एक ही बार दुनिया में आया है और एक ही बार दुनिया से रुख्सत होना है, दोबारा दुनिया में नहीं आना है, दोबारा तो फिर चुकाएंगे क़यामत के मैदान में ही, हिसाब किताब के लिए, मीज़ान अदल पर है ना, अपने अपने अमाल का मुहासबे के लिए, हिसाब करने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है ना दोबारा जो है ना हमें ज़िंदा करेंगे, लेकिन दुनिया में नहीं आना इस तरीके से, वो वक्त ख़त्म हो चुका होगा आमाल सालेह करने का, है ना। तो अजीज़ तलबा, ये दीन, ये इस्लाम हमारे पास में बहुत कुर्बानियों के बाद आया है। मैं अर्ज़ कर रहा था मोहम्मद इब्ने कासिम की तारीख, मोहम्मद इब्ने कासिम हम जैसे बिल्कुल नौजवान 17 साल की उम्र में अपना वतन छोड़ा था, कितनी उम्र में, 17 साल की उम्र में। कौन थे ये, हज्जाज इब्ने यूसुफ के भतीजे, अपनी बेटी हज्जाज यूसुफ इब्ने यूसुफ ने उनके निकाह में दी थी, और सिर्फ 4 महीने अपनी बीवी के साथ में रहे हैं, 4 महीने मोहम्मद इब्ने कासिम का घर आबाद रहा है, फिर उसके बाद में वहाँ से चले हैं मक्का मुकर्रमा से, सिंध में आकर जब ये पूरा इलाका, ये पूरा मुल्क एक ही था, पड़ोस मुल्क ये अफ़गानिस्तान सारा जो है ना एक ही था, इस हिंदुस्तान में आए और सवा दो सौ साल तक क्या किया, इस मुल्क में रहे और उसी हालत में अल्लाह के रास्ते में शहीद हो गए। कितने साल, 225 साल, है ना। आज जितना भी इस्लाम दुनिया में फैलेगा, इस मुल्क में ख़ास तौर से, सिंध से लेकर यहाँ तक, इन तमाम के इस्लाम के लाने का सवाब सबसे पहले मोहम्मद इब्ने कासिम की रूह को मिलेगा। 17 साल की उम्र में कैसी कुर्बानियाँ दी है, उम्मे अम्मारा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बेटे को मुसलमा इब्ने कज़्ज़ाब ने पकड़ा, उनके नाक काटे, कान काटे, जुबान काटी, मुसला किया और चमड़ी उधेड़ी है, जिंदे की शहीद करके नहीं बल्कि नाक काट दी, कान काट दिए, जुबान काट दी और फिर उसके बाद में चमड़ी उधेड़नी शुरू की है, और उस हाल में उन्होंने जाम शहादत पिया है, उस हाल में अल्लाह से जाकर मिले हैं। कहने वालों ने आकर कहा, उम्मे अम्मारा तुम्हारे बेटे को मुसलमा इब्ने कज़्ज़ाब ने इस बुरी तरीके से शहीद कर दिया, कत्ल कर दिया है। अल्लाह के सामने दस्त दराज हुई, कहने लगी, लिहाज़ अलियोम अर्ज़ातुहु फ़ज़ूत रब्बिल काबा, रब्बे काबा की कसम में कामयाब हो गई, इसी दिन को देखने के लिए मैंने उनको दूध पिलाया था, इसी दिन को देखने के लिए मैंने अपने उस नौजवान को दूध पिलाया था। हज़रत यासिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत यासिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की अम्मी उम्मे अम्मारा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के ये जवाब, कि इसी दिन को देखने के लिए मैंने उनको दूध पिलाया था, उनकी परवरिश की थी, जवान होकर जो है अल्लाह के रास्ते में गए हैं और शहादत दी है दोस्तों, है ना। हज़रत खुबैब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कौन है, सहाबी रसूल है ना, चूली पर लटकाया गया, अबू सुफियान ने आकर कहा, मान जा है ना, अब भी तू इस्लाम से फिर जा, रोने लग गए। फिर सुफियान ने, अबू सुफियान ने कहा, क्यों रोता है, मौत के डर से रोता है, कहा इस गुमान में तू मत आना कि मैं मौत के डर से रो रहा हूँ, मैं जन्नत के जहन्नम के डर से रो रहा हूँ, और इसलिए रो रहा हूँ कि अगर अल्लाह ने पूछा कि तेरे पास एक जान थी, तूने उस जान का क्या हक अदा किया, अगर ऐसी अल्लाह 100 जानें मुझे देता तो मैं 100 जानें अल्लाह के दीन के लिए कुर्बान कर देता, मैं इसके लिए रो रहा हूँ, है ना। अजीज दोस्तों, अजीज नौजवानों, ये सहाबा के जज्बात थे। हज़रत मुआज़ और मुअव्वज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा कैसे हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं ना, अभी बालिग भी नहीं हुए, लेकिन जाम शहादत का पीने का ऐसा जज्बा, अपनी कुर्बानी देने का ऐसा जज्बा, कि कह रहे हैं या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे भी आप अपने साथ में कबूल कर लीजिए, जिहाद में जाने के लिए कबूल कर लीजिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मुआज़ को तो कबूल कर लिया, जो बड़े भाई थे, मुअव्वज़ जो छोटे थे वो थोड़ा छोटे दिखते थे,
जब सब बन रही थी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब बंदी करा रहे थे, सबको कबूल कर रहे थे, मुअव्वज़ ने देखा कि मुझे छांट दिया है तो क्या कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिदा हो अबी व अम्मी, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो, आप ऐसा कर लें, मैं आपको छोटा दिख रहा हूँ ना, आप मुझे कबूल नहीं कर रहे हैं, आप ऐसा कर लें कि मुझे और मेरे भाई मुआज़ से कुश्ती करवा दें, अगर मैं अपने भाई को पछाड़ दूँ तो आप मुझे कबूल कर लेना वरना मुझे छोड़ देना। कुर्बान जाइए उनके ईमान पर और उनके ईमानी ताकत पर, कैसा उनका ईमानी बलबला था, कैसा ईमानी जोश था, कैसी ईमानी ताकत थी, कैसी ईमानी कुव्वत थी, कैसी ईमानी फिरासत थी, जो चुंगुल के बल खड़े हैं सब बंदी के अंदर कि ताकि बड़ा दिखूँ, फिर भी कबूल नहीं किया हुजूर ने तो कुश्ती करा दी गई। कहा हुजूर ने भी मुस्कुरा कर ठीक है कि जाओ कुश्ती करो, देखते हैं कौन जीतता है कौन हारता है। कान में हल्लू कह दिया आहिस्ता से, भाई तू अगर गिर जाएगा तो तेरे गिरने से मेरा काम बन जाएगा, तेरा कुछ नहीं बिगड़ेगा, तू अगर हार जाएगा, तू अगर नीचे गिर जाएगा, मैं तेरी छाती पर सवार हो जाऊंगा तो तेरी वजह से मेरा काम हो जाएगा और तेरा कुछ नहीं बिगड़ेगा, अल्लाह के रसूल मुझे भी कबूल कर लेंगे। कान में आहिस्ता से कह दिया, जो छलांग जो लंगी लगाई हूँ फ़ौरन जो है ना हज़रत मुआज़ बड़े भाई जो थे नीचे गिर गए और हज़रत मुअव्वज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उनके छाती पर सवार हो गए। कहा या रसूल अल्लाह देखो मैंने अपने भाई को पछाड़ दिया, मैं अपने भाई के मद्दे मुकाबिल जीत गया। और हुजूर तो समझ रहे थे है ना, अल्लाह के नबी तो नबी थे ना, हाँ समझ गए थे, समझ रहे थे सारी बातें। फिर हुजूर ने कबूल कर लिया दोनों को, ठीक है चलो तुम भी कबूल हो जाओ, चलो जिहाद के लिए गए। जब मैदान में पहुँचे हैं हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आ रहे थे, दोनों छोटे बच्चे बिल्कुल किनारे खड़े थे, जैसे उधर से अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आए, ये दोनों सहाबी सहाबी रसूल हज़रत मुआज़ और मुअव्वज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा ओ चचा जान आप रुको रुको। कहा बेटे क्या बात है, क्या मामला है। कहा वो अबू जहल कौन है, इनको ताजुब हुआ। कहा बेटे क्यों, तुमको अबू जहल से क्या लेना। कहा कि नहीं नहीं वो हमारे नबी का दुश्मन है, हम उसको ख़त्म करने के लिए आए हैं, जब तक कि उसकी गर्दन नहीं उड़ाएंगे हम पानी नहीं का घूंट नहीं पिएंगे। क्या कहा, जब तक कि हम उसकी गर्दन नहीं उड़ाएंगे पानी का घूंट नहीं पिएंगे, वो हमारे नबी का दुश्मन है। इतने में अबू जहल घोड़े पर दनदनाना हुआ आ रहा था, सैयदना अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाह तआला ने इशारा किया, देखो बेटे वो जो आ रहा ना वही है अबू जहल। दोनों बच्चे तैयार हो गए गन मशीन लेकर, है ना आज की घर मशीन ही तो कहेंगे ना उसको, लेकर घर खड़े होकर निशाना लगा रहे। कुर्बान जाइए है ना, सलाम हो उन नौजवानों पर, छोटे हैं हालांकि अभी नाबालिग हैं, खड़े हो गए तीर कमान लगाकर। जैसे ही करीब आया घोड़ा, एक भाई ने घोड़े की टांग पर वार किया, एक भाई ने अबू जहल की गर्दन पर वार किया, धड़ाम से अबू जहल नीचे गिर गया है ना। लेकिन अबू जहल के बेटे इकरमा ने क्या किया, इन पर तीर चलाई तो उनका एक बाजू कट गया था गालिबन हज़रत मुआज़ का। उन्होंने क्या किया, फिर भी जब वो लटक रहा था अपने पाँव के नीचे खींच कर इस बाजू को फेंक दिया और हारे नहीं, लेकिन उसको क्या कर दिया, ज़मीन दोष किया। बची हुई जो थोड़ी सी जान थी फिर हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उसकी गर्दन काटी और हुज़ूर के सामने पेश किया है। लेकिन इन दोनों सहाबा हज़रत मुआज़ और मुअव्वज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कहा कि या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये है वो आपके मर्द मुजाहिद, ये वो आपके सहाबी है ना, ये नन्हे मासूम बच्चे हैं हालांकि अभी, लेकिन इन्होंने इतना बड़ा कारनामा अंजाम दिया है। क्या अजीज़ तलबा आज हमारा भी ईमान वैसा है क्या बताओ, पबजी वाला ईमान है क्या ना हमारा, पबजी के बारे में पूछो हम बताएंगे आपको है ना, सारी गेम के बारे में पूछो बताएंगे आपको, तारीख मत पूछो, नबी के बारे में मत पूछो, हदीस के बारे में मत पूछो, अल्लाह रसूल के बारे में मत पूछो, बकिया आप दुनिया के बड़े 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 से बड़े फिल्म स्टार के नाम पूछो उसकी हिस्ट्री पूछो बता देंगे है ना, बड़े से बड़े फिल्म एक्टर के नाम पूछो हम बता देंगे, लेकिन सहाबा की तारीख सहाबा की सीरत नहीं बता सकते है ना। आज हमारा मुसलमान नौजवान ऐसा है, फिर अल्लाह की मदद कहाँ से आएगी, फिर हम उनको गाली क्यों देते हैं, उनको क्यों बिला वजह जो है ना बदवाएँ करते हैं उनके लिए है ना। हमारे आमाली तो हमारे हालात हैं ना, अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, आमालकुम उम्मालकुम, तुम्हारे
आमाल ही तुम्हारे हालात हैं, जैसे तुम्हारे आमाल होंगे वैसे ही बारी ताला के फैसले होंगे, है ना, वैसे ही बारी ताला के फैसले होंगे। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अबी बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, खूबसूरत बीवी थी, बहुत बड़ी शायरा थी, और कौन है ये, सैदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के फर्जंदे अर्जुमंद बेटे हैं, लगते जिगर हैं एक ही बेटे, सैदना अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। हज़रत आतिका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से निकाह हुआ, निकाह होने के बाद में बीवी तो बीवी होती है ना, उनकी मोहब्बत में चंद महीने चंद जो है ना अल्लाह के रास्ते में नहीं गए। बाप ने कहा, बाप भी कौन थे, सैयदना अबू बकर सिद्दीक थे ना, बाप ने कहा बेटा क्या आतिका की मोहब्बत अल्लाह के रास्ते में जाने से जंजीर बन गई तेरे लिए, आतिका की मोहब्बत अल्लाह के रास्ते में जाने से तेरे लिए जंजीर बन गई, माने बन गई, तो अल्लाह के रास्ते में जाता नहीं, जा अपनी बीबी को तलाक दे दे। बाप कौन थे, सिद्दीक अकबर थे ना, बाप ने कहा तो बेटे को तलाक देनी पड़ी, तलाक दे दी बीवी को, बीवी बीवी होती हैं, हम जैसे जालिम शोहर हो तो उसके लिए फिर हज़ार बीवियाँ भी नाकाफ़ी हैं, लेकिन वो सहाबी थे, तरबियत याफ्ता थे ना। आज जो हमारा माशरा बिगड़ रहा है ना, हमारे घरों में आग लगी हुई है, उसकी वाहिद वजह ये भी तो है ना, एक बड़ी वजह कि हम अपनी बीवियों को बीवी नहीं समझते, एक जालिम मखलूक समझते हैं, जुल्म ही जुल्म करते रहते हैं, है ना, उसके हकूक़ की इतनी इतनी हक तलफी होती है कि अनामान वल हफीज़, उसको नौकरानी धोबन अचारन इस तस्वुर के साथ में, उसके साथ में इस नज़रिए के साथ में उसके साथ में मामला होता है ना। तो उन्होंने तलाक दे दी। एक रोज़ मोहब्बत में आकर, गर्मी का ज़माना था और पसीने से शराबोर थे और अशार पढ़ रहे थे, कह रहे थे ए आतिका जब तक ये सूरज तुलू और गुरूब होता रहेगा उस वक्त तक की तेरी याद मुझे सताती रहेगी, जब तक ये सूरज तुलू और गुरूब होता रहेगा उस वक्त तक की तेरी याद मुझे सताती रहेगी। अब्बा जी गुजर रहे थे, सामने से गुजर रहे थे सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, लेकिन ये थोड़ा गर्मी के उसमें और बीवी के उस टेंशन में गर्क थे, मोहब्बत के अशार पढ़ रहे थे। बाप ने सुन लिया, सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को रहम आया, फरमाया अब्दुल्ला क्या तेरी आतिका की मोहब्बत तुझे सता रही है, तो जा दोबारा रुजू कर ले, दोबारा निकाह करके ले आ उसको। रुजू कर लिया, रुजू करने के बाद फिर वो जज्बा बना है दोस्तों, फिर जो है ना सैयदना अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अल्लाह के रास्ते में गए हैं और ताइफ के मैदान में ज़ख़म लगा है, उसी ज़ख़म में अल्लाह के रास्ते में शहीद हो गए। तब तो शोहर के अशार थे, अब बीबी के अशार है आतिका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के अशार। वो फरमाती हैं ए मेरे सर के ताज, अब तक तो आपके ये अशार थे, अब मैं कहती हूँ कि जब तक ये सूरज चाँद निकलता रहेगा और जब तक कि मेरी ज़िंदगी बाकी रहेगी, अब मेरा जिस्म कभी भी नरम कपड़ा नहीं पहनेगा और मेरे आँखों का आंसू कभी खुश्क नहीं होगा, मेरे आँखों का आंसू कभी खुश्क नहीं होगा और मेरा जिस्म जो है कभी नया कपड़ा नरम कपड़ा नहीं पहनेगा। ऐसी वो कुर्बान देने वाली, कुर्बानियाँ देने वाली सहाबिया वो भी बनी दोस्तों, और ऐसे कुर्बानी देने वाले हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अबी बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इन जैसे असहाब की कुर्बानी के नतीजे में ये दीन, ये इस्लाम हम तक पहुँचा है। मेरे अजीज़ तलबा, अजीज़ नौजवानों, इसलिए हमें भी वो जज्बा अपने अंदर पैदा करना चाहिए और अपने अंदर वो ईमानी ताकत और कुव्वत पैदा करनी चाहिए। हम सब कुछ करें, सब कुछ के साथ साथ में जो हमारा मकसद असली है उस मकसद पर हम खड़े होंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह की मदद आने को आज भी तैयार है। इसके लिए अजीज़ तलबा बताओ कौन कौन, क्या तरतीब है हाजी साहब, सादिक भाई चार महीने की कि चिल्ले की छुट्टियों में, हाँ तरतीब बनाएं, आप अपनी छुट्टियों में तरतीब बनाएं, हम आपके ज़माने तालिबे इल्म में आपको छेड़ेंगे नहीं, छुट्टियों में आपको छोड़ेंगे नहीं, है ना, आपके पढ़ाई के ज़माने में हम आपको छेड़ते क्या, नहीं छेड़ते, हम सिर्फ कहते हैं कि भाई अपना पढ़ाई अच्छी करो, तालीम अच्छी करो, अच्छे नंबर लाओ, अच्छे मार्क्स लाओ, अच्छे कामयाब बनो दुनिया के अंदर, और जब छुट्टी हो जाए तो उन छुट्टियों को अल्लाह के दीन के लिए अल्लाह के रास्ते में लगाओ। बताओ अब छुट्टियाँ आ रही है ना, मई जून में छुट्टियाँ पड़ेगी, अल्लाह ताला ने फिर एक लॉकडाउन के बाद में मौका दिया हम सबको अपनी जान लगाने का, अपना माल लगाने का, अपना वक्त लगाने का, अपनी आखिरत को अपनी कब्र को बनाने का।
जल्दी भाई, कोई साथी जाए नहीं, दुआ ना हो जाए जब तक के उठने की फिजा ना बनाए, बल्कि अपने नाम लिखवाएं। और हर एक साथी एक दूसरे साथी की तश्कील करें, बैठे बैठे शोर ना मचाए, तश्कील करें आहिस्ता से। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लजीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। या रब सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम रब्बि इग़फिर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। रब्बना ला तज़अलना फितनतन लिल क़ौमिज़ ज़ालिमीन ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا حنان يا منان يا ذا القوة المتين ويا اكرم الاكرمين ويا راحم المساكين ويا ذا الجلال والاكرام। اے اللہ بے شک ہم سب آپ کے بندے ہیں، اللہ حقیقت میں بہت گندے ہیں، پیارے اللہ ہم سب کو پوری امت کو معاف فرما دیجئے۔ اللہ ہم نے زندگی بھر آپ کا کھایا آپ کا پیا آپ کی نعمتیں استعمال کی، لیکن اللہ ہم نے آپ کے حکموں کو توڑا، سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو چھوڑا۔ اللہ ہم بڑے مجرم ہیں، مولا کریم اقرار مجرم بن کر آپ کے شاہی دربار میں حاضر ہیں۔ اللہ ہم سب کو اس پورے مجمع کو معاف فرما دیجئے، اللہ ان کی نسلوں کو معاف فرما دیجئے، ان کے خاندان والوں کو معاف فرما دیجئے، اللہ ہم سب کی ماں بہنوں کو معاف فرما دیجئے، بہو بیٹیوں کو معاف فرما دیجئے، ہم سب کی بیویوں کو معاف فرما دیجئے، ہم سب کی ماؤں کو معاف فرما دیجئے، اللہ ہم سب کے آبا و اجداد کو معاف فرما دیجئے، اللہ سب کو معاف فرما دیجئے۔ اے اللہ امت کے مردوں کو معاف فرما دیجئے، امت کی عورتوں کو معاف فرما دیجئے، امت کے جوانوں کو بوڑھوں کو سب کو معاف فرما دیجئے۔ کریم آقا پیارے اللہ ہمارا اس وقت میں دنیا میں کوئی نہیں ہے سوائے آپ کے، پیارے اللہ ہمیں حالات کے حوالے نہ کیجئے، اللہ دشمنوں کے حوالے نہ کیجئے، اغیار کے حوالے نہ کیجئے، نفس و شیطان کے حوالے نہ کیجئے، اللہ ہم سب کی مدد فرما لیجئے، نصرت فرما لیجئے۔ کریم آقا ہم بے بس ہیں، بے یار و مددگار ہیں، اللہ یہ آپ کے لاڈلے نبی کی لاڈلی امت ہیں، چہیتے نبی کی چہیتی امت ہیں۔ مولا کریم اے اللہ امت یتیم ہو چکی ہے، اللہ امت کی کشتی بھبر میں پھنس گئی ہے، پیارے اللہ امت کی کشتی کا کوئی کھیونہار نہیں ہے، پیارے اللہ امت کی کشتی کو پار لگا دیجئے، امت کو سہارا دے دیجئے، امت کو ٹھکانہ دے دیجئے۔ کریم آقا بہت لٹ چکے ہیں، بہت پٹ چکے ہیں، پیارے اللہ ہمارا ایمان کا بھی سرمایہ لٹ گیا، اے اللہ ہماری دنیا بھی لٹ گئی، دکانیں لٹ گئی، مکان لٹ گئے، پیارے اللہ دکان ہماری جلائی گئی، مکان ہمارے اجاڑے گئے، اللہ بچے ہمارے یتیم کیے گئے، ہماری ماں بہنوں کی عصمت دری کی گئی۔ مولا کریم کوئی ہمارا یار و مددگار نہیں ہے سوائے آپ کے، اے کریم آقا آپ ہی مدد فرما لیجئے، آپ نصرت فرما لیجئے۔ پیارے اللہ امت کو اللہ عزت رفتہ عطا فرما دیجئے، امت مسلمہ کو پیارے اللہ سر بلندی عطا فرما دیجئے، عظمت رفتہ عطا فرما دیجئے، پیارے اللہ امت کی جان مال کی عزت آبرو کی حفاظت فرما لیجئے۔ اللہ امت کے اللہ جان کی مال کی عزت کی آبرو کی دکان کی مکان کی کاروبار کی ایمان کی اعمال کی عصمت کی حفاظت فرما لیجئے۔ اللہ دائیں سے بائیں سے آگے سے پیچھے سے اوپر سے نیچے سے ہر جانب سے سب کی حفاظت فرما لیجئے۔ کریم آقا یہ پیارا مجمع مولا کریم سب آپ کو منانے کے لیے آیا ہے، آپ کو راضی کرنے کے لیے آیا ہے، اللہ آپ ہم سب سے راضی ہو جائیے، رضا والے اعمال کی توفیق عطا فرما دیجئے، ناراضگی والے اعمال سے ہم سب کی حفاظت فرما لیجئے۔ کریم آقا ہم سب کو سنت والی زندگی عطا فرما دیجئے، صراط مستقیم پر چلنا آسان فرما دیجئے، اپنی نامرضیات پر چلنے سے ہم سب کی حفاظت فرما لیجئے۔ پیارے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما لیجئے، اللہ آپ مان جائیے، پیارے اللہ ہم سب کو مولا کریم اے اللہ صراط مستقیم پر چلنا آسان فرما دیجئے۔ پیارے اللہ ہمارے مدارس کی، مساجد کی، خانقاہوں کی، مکاتب قرآنیہ کی، دین کے تمام مراکز کی، تمام تھیوں کی، دعوت و تبلیغ کے کام کرنے والوں کی سب کی حفاظت فرمائیے، دین کے تمام شعبوں کی حفاظت فرمائیے، تمام شعبوں میں کام کرنے والوں کی حفاظت فرمائیے، سب کو رفیق دوست بن کر کام کرنے کی توفیق عطا فرمائیے۔ کریم آقا اتنا پیارا مجمع اے اللہ سب نوجوانوں کا اکثر ہے یہاں پر، اللہ سب آپ کے دین کے لیے، اللہ دین کی اشاعت کے لیے، تبلیغ دین کے لیے، احیاء دین کے لیے سارا مجمع یہاں پر جمع ہوا ہے۔ پھر اللہ یہاں پر سفید داڑھی والے بھی ہیں، اللہ دین کے دائیان ہیں، مبلغان اعظام ہیں، علماء حفاظ ہیں، ائمہ مساجد ہیں، معصوم بچے بھی ہیں، پھر اللہ کسی کی تو آمین آپ کو قبول ہوگی، اللہ ان کے ہاتھوں کی لاج رکھ کر کے مولا ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما لیجئے، ہم سب کو معاف فرما دیجئے۔ اللہ جن جن نوجوانوں نے پھر اللہ اپنے آپ کے راستے میں نکلنے کے عزائم کیے ہیں، ارادے کیے ہیں، نام لکھوائے ہیں، سب کا نکلنا آسان فرما دیجئے، سب کو صراط مستقیم پر چلا دیجئے، اپنی مرضیات پر چلا دیجئے۔ پھر اللہ سب کے گھر بار کی حفاظت فرما لیجئے، کاروبار کی حفاظت فرما لیجئے، اللہ ان کی چلت فرت کی برکت سے اللہ اپنے تمام نیک بندوں کی،
आमद की बरकत से प्यारे अल्लाह तमाम उलमा हफाज और मौला करीम दीन के दायान की मौला करीम चल रफत की बरकत से प्यारे अल्लाह आने वाले दुनिया के अंदर फितनों के दमाने के फैसले फरमा लीजिए। प्यारे अल्लाह हम सबको माफ़ फरमा दीजिए, माफ़ करना नहीं चाहते फिर भी माफ़ फरमा दीजिए। अल्लाह आप हमारे गुनाहों से नफरत न कीजिए, पर अल्लाह आप अपनी रहमत को देख लीजिए, रहमत के वास्ते से माफ़ फरमा दीजिए। अल्लाह उम्मत के बीमारों को शिफा दे दीजिए, उम्मत के बेघरों को घर दे दीजिए, उम्मत के बेरोज़गार को हलाल रोज़ी अता फरमाइए, मकरूज़ीन की कर्ज़ों की अदायगी की शक्ल सूरतें पैदा फरमाइए। अल्लाह जो राजाज मुकदमात माखूज हैं, फंसे हुए हैं, प्यारे अल्लाह उन सबको बाइसत बरी फरमाइए। जिनकी औलादें नाफरमान हैं, औलादों को फरमाबरदार बनाइए, इताअत गुजार बनाइए। अल्लाह जिन उम्मत मुस्लिमा की बच्चियाँ और बच्चे अब तक बेनिकाह बैठे हैं, अल्लाह अपना फजल फरमा कर उन सब के लिए नेक साले जोड़े का इंतजाम फरमाइए। अल्लाह जिनकी शादियों का ज़माना बीत गया, करीम आका उनकी गोद औलाद से खाली हैं, उनकी गोदों को हरा भरा करने के फैसले फरमाइए। अल्लाह उनको उनकी गोदों में नेक साले औलाद अता फरमाइए। प्यारे अल्लाह हर एक ईमानवारे की दुनिया भी अच्छी बनाइए, आखिरत भी अच्छी बनाइए। अल्लाह इतना बड़ा प्यारा मजमा, इतना सारा मजमा यहाँ पर आया है, प्यारे अल्लाह आप सबके दिलों के भेद को जानते हैं, आप बेहतर जानते हैं किसके घर में क्या हालात हैं। अल्लाह कोई कारोबार के अतबार से परेशान है, किसी की माँ बीमार, किसी का बच्चा बीमार, अल्लाह किसी की बेबी बीमार, किसी का शोहर बीमार, अल्लाह आप अलीम मजात सुदूर हैं। ए अल्लाह आप तमाम पूरे मजमे की तमाम जायज़ तमन्ना को पूरा फरमाइए, सबके मकासद हसन में कामयाबी अता फरमाइए। प्यारे अल्लाह उम्मत मरहूमा की मगफ़रत फरमाइए। आप अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक जितने भी ईमान वाले बंदे और बंदियां दुनिया से जा चुके हैं सबकी मगफ़रत फरमाइए। अल्लाह खुसूसन अल्लाह इस मुल्क के जितने भी मरहूमिन जा चुके हैं सबकी मगफ़रत फरमाइए। अल्लाह इस बस्ती से जितने मरहूमिन जा चुके हैं उनकी मगफ़रत फरमाइए। अल्लाह इस मस्जिद के इमाम साहब मौलाना अब्दुल जलील साहब अल्लाह उनकी वालदा को भी अल्लाह जैसे उनकी वालदा की मगफ़रत फरमाइए। अल्लाह उनकी कब्र को नूर से मनव्वर फरमाइए, उनको भी जन्नत में आला से आला मकाम अता फरमाइए, आला इल्म जगह नसीब फरमाइए। जितना मजमा यहाँ पर बैठा है अल्लाह इनके इस अकरबा में से रिश्तेदारों में से छोटे बड़े जो भी दुनिया से जा चुके हैं सबकी मगफ़रत फरमाइए, सबकी कब्र को नूर से मनव्वर फरमाइए, सबको जन्नत में आला से आला मकाम अता फरमाइए। हमारे भी तमाम ऐसे अकरबा मरहूमिन अल्लाह मुतअल्लिकीन में से जो दुनिया से जा चुके हैं सबकी मगफ़रत फरमाइए, सबकी कब्र को नूर से मनव्वर फरमाइए। अल्लाह हमें मांगना नहीं आता, मांगने का ढंग का सलीका अता फरमाइए। अल्लाह बुरी रात से बुरी बात से बुरे अंजाम से हम सबकी हिफाजत फरमाइए, सुए खात्मा से हिफाजत फरमाइए, हम सबको अपनी मर्जियात पर चलना आसान फरमाइए। अल्लाह भूखा प्यासा एड़िया रगड़ रगड़ कर मरने से हिफाजत फरमाइए, पागल मजनू दीवाना बनकर मरने से हिफाजत फरमाइए, जिल्लत की मौत से हिफाजत फरमाइए, बेहोशी की मौत से हिफाजत फरमाइए, इज्जत वाला रिस्क अता फरमाइए, इज्जत वाली मौत अता फरमाइए। अल्लाह तीनों हरम की हिफाजत फरमाइए। पर अल्लाह हमें पूरी उम्मत को बार बार हज बैतुल्ला नसीब फरमाइए, उमरा नसीब फरमाइए, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा थक का दीदार नसीब फरमाइए, मरने से पहले पहले सच्ची पक्की तौबा की तौफीक अता फरमाइए। ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين।